अरे अरे मुझे कैसे बनाया जेली कैट। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आप सबका मन पसंदीदा मिस्टर तरबूज। अरे नहीं, इस चुड़ैल ने तो मुझे काट दिया और ये चुड़ैल मेरे में चम्मच क्यों घुसा रही है। अरे मेरी मम्मी, इस चुड़ैल ने तो मेरा मांस खुलते पानी में डाल दिया। और ये क्या, इस चुड़ैल ने तो मुझे सांसे में डाल दिया। अरे वाह यार, इस चुड़ैल ने तो मेरी जेली बना दी। अबे ये मैं जेली कहाँ लेती हूँ। अरे बाप रे बाप, इस चुड़ैल ने तो मुझे खा लिया। और आप लोग देख के आ रहे हो, फटाफट लाइक एंड सब्सक्राइब करो।